डायरी फार्म वर्सेस पोल्ट्री फार्म। आज के टाइम पे डायरी फार्म का भी बहुत ज़्यादा क्रेज है और पोल्ट्री फार्म का भी बहुत ज़्यादा क्रेज है। तो इसका बारे में आप एक फुल वीडियो लेकर आवांगे जिसका अंदर आप बतावांगे इन्वेस्टमेंट, रिस्क, लॉस एंड प्रॉफिट, एरिया रिक्वायर्ड, कितना एरिया चाहिए आपको, और मैनेजमेंट, कैसे आपको मैनेजमेंट करनी है, और दूध की मार्केटिंग या ब्रॉयलर की मार्केटिंग। अगर आप और कुछ हमें सजेशन देना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, उसके बारे में भी हम आपको ज़रूर बताएंगे।